तो चलिए आज हम बनाते हैं विंटर स्पेशल हेल्दी वेजिटेबल पालक खिचड़ी, जो कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आती है। तो उसके लिए यहाँ पर 1 कप पालक को अच्छे से वॉश कर लेंगे और मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे। साथ ही में धनिया भी डंठल के साथ ऐड करेंगे। थोड़ा पानी ऐड करके पालक की अच्छे से प्यूरी रेडी कर देंगे। दूसरी ओर 1 कप चावल और हाफ कप दाल लेंगे। दोनों को अच्छे से वॉश करके भिगो के रख देंगे। यहाँ पर एक प्रेशर कुकर में थोड़ा सा ऑयल, घी, राई, जीरा, थोड़े से खड़े मसाले ऐड करेंगे। साथ ही में अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड करके उसे 5 से 7 सेकंड तक अच्छे से भून लेंगे। स्लाइस की हुई प्याज, डाइस किया हुआ आलू, डाइस कैरेट और थोड़े से हरे मटर ऐड करके अच्छे से वेजिटेबल्स को मिक्स कर देंगे। सूखे मसालों में हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे और वेजिटेबल्स के साथ अच्छे से मसालों को मिक्स कर देंगे। बनाई हुई पालक की प्यूरी ऐड करेंगे। साथ ही में भिगोए हुए दाल और चावल भी ऐड कर देंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पर्याप्त अनुसार उसमें पानी ऐड कर देंगे। लास्ट में स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी शक्कर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बंद करके 2 से 3 विसल आने तक कुक कर लेंगे। 3 विसल के बाद आप देख सकते हो खिचड़ी हमारी रेडी हो गई है। तो इसे सर्व कर लेंगे देसी घी, दही और प्याज के साथ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। लेट्स एंजॉय।